सो ये है लूप्स नीचे उतरने के फोर्टिला से। रात को हल्ले में मैं जहाँ सोया वहाँ पे -5 डिग्री टेम्परेचर था, -5 से भी नीचे। जब मैं नुब्रा वैली में -20 डिग्री का स्लीपिंग बैग लेके सोया था तो मुझे पसीना आ गया था वहाँ पे। और लेकिन यहाँ पे मैंने पूरा मतलब कवर करके रखा था, पूरा ढक के चेन बंद करके स्लीपिंग बैग को। -20 का स्लीपिंग बैग है, उसके बाद भी कोई पसीना नहीं मेरे को। उसके बाद भी बस कंफर्टेबल महसूस हो रहा था, इतना ज़्यादा टेम्परेचर था। सुबह मैंने उठ के देखा बाइक की सीट पे आइसक्रीम बनी हुई थी, जो भी मॉइस्चर था ना उसकी बर्फ़ बनी हुई थी।